ज्यों करे कष्ट जाए पुनि कोय, जात ही नींद जुड़ाए होए। ज्यों करे कष्ट जाए पुनि कोय, जात ही नींद जुड़ाए होए। चढ़ता जाड़ विषम और लागा, गए हूँ न मचन पावो अभागा। ज्यों करे कष्ट जाए पुनि कोय, जात ही नींद जुड़ाए होए। जड़ता जाड़ विषम और लागा, गए हूँ न मजन पावो अभागा। और इस प्रकार बाबा गोस्वामी तुलसीदास जी बड़े ही प्रेम भरे भावों में कहते हैं कि यदि कोई मनुष्य कष्ट उठाकर वहाँ तक अर्थात प्रभु की सत्संग रूपी समुद्र में पहुँच भी जाए, तो वहाँ जाते ही उसे नींद रूपी जूड़ी आ जाती है। हृदय में मूर्खता रूपी बड़ा कड़ा जाड़ा लगने लगता है, जिससे वहाँ गोता लगाने को तैयार होने पर भी वह अभागा ज्ञान रूपी जल में स्नान नहीं कर पाता। करे न जाए शर्म जन पाना, फिर आवे समेत अभिमाना। ज्यों बहुरी को पूछन आवा, सर निंदा करता ही बुझावा। वर उससे उस प्रभु के सत्संग रूपी ज्ञान सरोवर में स्नान और उसका जलपान तो किया नहीं जाता, वह अभिमान सहित लौट आता है। फिर यदि कोई उससे वहाँ का हाल पूछने आता है, तो वह अपने अभाग्य की बात ना कहकर उस ज्ञान रूपी सरोवर की निंदा करके नाना प्रकार से उसे समझाता है। सकल विघ्न व्यापहि नहीं तेहि, राम सुकृपा बेलू कहीं जेहि। सोई सादर शर्म जनु करए, महाघोर त्रैताप न जरए। और ये सारे विघ्न उसको नहीं व्यापते, अर्थात बाधा नहीं देते, जिसे प्रभु श्री रामचंद्र जी सुंदर कृपा की दृष्टि से देखते हैं। वही आदर पूर्वक प्रभु के इस ज्ञान सरोवर में स्नान करते हैं और महान भयानक त्रिताप से अर्थात आध्यात्मिक, आधिदैविक, आधि भौतिक तापों से नहीं जलता। ते नर यह सर तजहि न काऊ, जिनके राम चरण भल भाऊ। जो नहाय चहे सर भाई, सो सतसंग
करऊ मन लाए। जिनके मन में प्रभु श्री रामचंद्र जी के चरण कमलों में सुंदर प्रेम है, वे ही प्रभु की लीलाओं रूपी सरोवर को कभी नहीं छोड़ते। हे भाई, जो प्रभु की लीलाओं के ज्ञान सरोवर में स्नान करना चाहे, वह मन लगाकर प्रभु का सत्संग करे, लीलाओं का गान करे। अस मानस मानस चख चाही, भई कवि बुद्धि विमल अवगाही। भयउ हृदय आनंद उछाहु, उमगे प्रेम प्रमोद प्रबाहु। ऐसे प्रभु के मानस रूपी सरोवर को हृदय के नेत्रों से देखकर और उसमें गोता लगाकर कवि की बुद्धि निर्मल हो गई और हृदय में अपार आनंद और उत्साह छा गया और प्रेम तथा आनंद का प्रवाह उमड़ आया। चले सुभग कविता सरिता सो, राम विमल जस जल भरिता सो। सरजू नाम सुमंगल मूला, लोक वेद मत मंजुल कूला। और उससे वह सुंदर कविता रूपी नदी बह निकलती, जिसमें प्रभु श्री रामचंद्र जी का निर्मल यश रूपी जल भरा है। इस कविता रूपिणी नदी का नाम सरयू है, जो संपूर्ण सुंदर मंगलों की जड़ है। लोक मत और वेद मत इसके तो सुंदर किनारे हैं। नदी पुनीत सुमानस नंदिनी, कलिमल तृण तरु मूल निकंदिनी। यह सुंदर मानस सरोवर की कन्या सरयू नदी बड़ी पवित्र है और कलयुग के छोटे बड़े पाप रूपी तिनकों और वृक्षों को जड़ से उखाड़ फेंकने वाली है। श्रोतात्र वेद समाजपुर, ग्राम नगर दुकुल। संत सभा अनुपम अवध, सकल सुमंगल मूल। तीनों प्रकार के श्रोताओं का समाज ही इस नदी के दोनों किनारों पर बसे हुए पूर्वे गाँव और नगर के समान हैं। और संतों की सभा ही सब सुंदर मंगलों की जड़ अनुपम अयोध्या जी है। राम भगत सुर सरित ही जाए, मेले सुखी रत सरजु सुहाए। सानुज राम समर जसु पावन, मेले महान दुसोन सुहावन। सुंदर कीर्ति रूपी सुहावनी सरयू जी राम भक्ति रूपी गंगा जी में जा मिली। छोटे भाई लक्ष्मण जी सहित प्रभु श्री रामचंद्र जी के युद्ध का
पवित्र यश रूपी सुहावना महानद सोन उसमें आ मिला। चुग बिच भगति देव धुनि धारा, सोहति सहित सुबिरत विचारा। त्रिविधता पुत्रा शक्ति मुहानी, राम स्वरूप सिंधु समूहानी। दोनों के बीच में भक्ति रूपी गंगा जी की धारा ज्ञान और वैराग्य के सहित शोभित हो रही है। ऐसी तीनों तापों को डराने वाली यह तिमुहानी नदी राम स्वरूप रूपी समुद्र की ओर जा रही है। मानस मूल मिले सुर सरी, सुनत सुजन मन पावन करही। बिच बिच कथा विचित्र विभागा, जनु सरि तीर तीर बन बागा। इस कीर्ति रूपी सरयू का मूल मानस श्री रामचरित है और यह राम भक्ति रूपी गंगा जी में मिली है। इसलिए यह कथा सुनने वाले सज्जनों के मन को पवित्र कर देगी। इसके बीच बीच में जो भिन्न भिन्न प्रकार की विचित्र कथाएं हैं वे ही मानो नदी तट के आसपास के वन और बाग हैं। उमा महेश विवाह बराती, तेजल चर अगणित बहु भांति। रघुबर जन्म आनंद बधाई, भंवर तरंग मनोहर ताई। माता श्री पार्वती जी और भगवान श्री शिव जी के विवाह के बाराती इस नदी में अर्थात प्रभु की इस ज्ञानमयी कथा में बहुत प्रकार के असंख्य चलचर जीव हैं। प्रभु श्री रघुनाथ जी के जन्म की आनंद बधाइयाँ ही इस नदी के भंवर और तरंगों की मनोहरता है। पाल चरित चहु बंधु के, बनज विपुल बहुरंग। नृपुरानी परिजन सुकृत, मधुकर बारि विहंग। चारों भाइयों के जो बाल चरित्र हैं वे ही इसमें खिले हुए रंग बिरंगे बहुत से कमल के समान हैं। महाराज श्री दशरथ जी तथा उनकी रानियों और कुटुंबियों के सत्कर्मों पुण्य ही भ्रमर और जल पक्षी हैं। जय सिया राम, जय जय सिया राम, जय सिया राम, जय जय सिया राम, जय सिया राम, जय जय सिया